रंगारेड्डी जिला की इन्फोर्समेंट टीमों ने गैर कानूनी मुनशियात डरगुस फरोख्त करने वाले एक मेडिकल नुमाइंदे मेडिकल रप को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की शनाख्त जलो नरेश के नाम से हुई है, जिसे मनवीगनवर में उसके घर से पकड़ा गया। नरेश पर पाबंदी शुदा बैंड खांसी के शरबत काफ सेरपस की जखीरा अंदोजी होडम और गैर कानूनी फरोख्त का इल्ज़ाम है। पुलिस ने इसके कब्जे से 714 खांसी की शरबत की बोतलें और 130 अल्प्राज़ोलिम गोलियां जब्त की हैं। नरेश के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।